खबर गुरुग्राम से है, जहां पर झुग्गियों पर पीला पंजा चलाने के लिए दस्ता पहुंचा है। इसके बाद इस कार्रवाई का लोगों ने विरोध शुरू कर दिया। गुरुग्राम के सेक्टर 12 में बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है, जहां पर झुग्गियों पर बुलडोजर एक्शन हो रहा है। ग्रामीणों ने कहा कि विभाग उनके साथ गलत कर रहा है। पुलिस ने स्थिति को काबू करने के लिए बल बढ़ाया है। 100 से ज्यादा झुग्गियों को खाली कराने की योजना थी। गुरुग्राम के सेक्टर 12 में हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण की जमीन पर अवैध झुग्गियों को तोड़ने के लिए आज प्रशासनिक अमला यहां पहुंचा है। आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो लोग हैं जो यहां रह रहे थे, बकायदा उनको हिदायत दी गई कि आप यहां से तमाम झुग्गियों को खाली कर दिया जाए, क्योंकि इन झुग्गियों को तोड़ा जाना है। अवैध रूप से ये झुग्गियां बसी हुई थी यहाँ, और आप देखेंगे कि न केवल झुग्गियां बल्कि पूरी तरह से पक्का स्ट्रक्चर यहाँ पर बना दिया गया, और लगातार यहाँ पर अनाउंस भी किया जा रहा है कि आप पूरी तरह से जो भी सामान है उसको यहाँ से निकाल लिया जाए, क्योंकि पीछे आप देखेंगे कि जो जेसीबी है उसके मार्फत यहाँ जो झुग्गियां थी उनको तोड़ दिया गया है। और कोशिश यही है, क्योंकि ये भी बताया जा रहा है कि लगभग 3600 गज के अंदर ये पूरी झुग्गियां बसी हुई थी, जिसको यूं कहें कि 0.86 एकड़ ये पूरी प्रॉपर्टी है, और हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण की ये प्रॉपर्टी है, जिसको लगातार ये कोशिश की गई प्रशासन की तरफ से कि जो लोग यहाँ बस रहे हैं उनको बाकायदा नोटिस दिया गया। और इसके यही नहीं, जो लोग यहाँ से इनको हटाने के लिए बाकायदा आशियाना जो फ्लैट्स बनाए गए थे उसके अंदर फ्लैट्स देने की बात कही थी, जिसमें लगभग 86 लोगों को फ्लैट्स दिए भी जा चुके हैं। और इसी को लेकर आज प्रशासनिक अधिकारियों ने उन सिर्फ 86 झुग्गियों को छोड़कर बाकी की झुग्गियों को किस तरह से आप देखेंगे कि तोड़ दिया गया है। फिलहाल तो लोग हैं वो यहाँ से अपना सामान निकाल रहे हैं। सर RS भाट यहाँ पहुंचे हैं, और लगातार जिस तरह से प्रयास यही है कि लोगों को समझाया जाए कि आप यहाँ से पूरी जमीन को खाली करें, क्योंकि हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण की जमीन है। यहाँ पर जो कार्रवाई है वो चल रही है, और कार्रवाई के दौरान आप देखेंगे कि किस तरह से जो स्ट्रक्चर है उसको पूरी तरह से यहाँ से हटाया जा रहा है। शहरी विकास प्राधिकरण की तरफ से पहले ये सुनिश्चित कर दिया गया था कि 86 लोगों को छोड़कर बाकी के अवैध रूप से झुग्गियां बनाई गई थी। हालांकि उन 86 लोगों को यहाँ से दूसरी जगह फ्लैट दिया गया है, जिनको वहां बसाया जाएगा, और बाकी सभी झुग्गियों को यहाँ यूं कहें कि इस पूरी की पूरी जमीन को यहाँ से खाली करा दिया जाएगा। गुरुग्राम से देवेंद्र भारद्वाज, जी मीडिया।